नमस्कार, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। मैं आपको छोटे बच्चों के खांसी की दवा के बारे में बताने जा रहा हूँ। आम तौर पे ठंडे के मौसम में या मौसम चेंज होता है, छोटे बच्चों को सर्दी खांसी होने लगती है, कफ बनने लगता है। उसके लिए मैं जिस दवा के बारे में बताना चाहता हूँ वह सर्दी खांसी और ख़ासकर खांसी के लिए सर्वोत्तम दवा है, कफ के लिए सर्वोत्तम दवा है, जिसका नाम है एस्कोरिल एलएस जूनियर, जिसमें कंपोजिशन नीबो सर्बूटामाल एम्प्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड एंड और अन्य कंपोजिशन के साथ ये बनी दवा है, जिसका इस्तेमाल हम छोटे बच्चों को खांसी को आराम देने के लिए, कफ को ढीला करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। कोई भी दवा बिना डॉक्टरी सलाह के नहीं लेनी चाहिए, लेकिन आम तौर पे इमरजेंसी में हम इस दवा को ले सकते हैं। किसी भी मेडिकल स्टोर पे ये दवा उपलब्ध होती है। जय हिंद।